इतनी तेज बारिश लगी मुझे खुद लगा कि आज कंप्यूटर क्लास पहुंच ही नहीं पाऊंगा, लेकिन असली खेल क्लास के अंदर शुरू होने वाला था। एक चैलेंज था और अगर गलती हुई तो पनिशमेंट भी पक्की थी। फिर आया फाइनल टाइपिंग टेस्ट। मेरा रिजल्ट देख के मुझ पर यकीन नहीं हुआ और जब वही टेस्ट भैया ने दिया तो समझ आया कि असली एक्सपर्ट किसे बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हे गाइस, मैं हूं सौरभ। वेलकम टू फरसान ब्लॉग्स। तो गाइस भाई दोपहर के बज चुके हैं 3:30 और मैं निकल रहा हूं खाना पीना खा के और थोड़ी देर रेस्ट करके। स्कूल का काम तो नहीं किया है अभी, अब बाद में ही देखेंगे। खाना पीना खा के थोड़ी देर रेस्ट करके निकल रहा हूं कंप्यूटर क्लास के लिए। और गाइस मैं आजकल चल रहा हूं एक्सरसाइज 20 या 19 ऐसे चल रहा हूं, जिसमें कि टाइपिंग स्पीड वाला चल रहा है। तो बारिश तो लगी हुई है, मौसम खराब है, नीचे से रफ्तार पकड़ते हैं, जाना जरूरी है। क्यों? तो भाई मौसम देखो आप, क्या हो रखा है ये कोई मौसम है? बारिश लग रही है भाई। यहाँ पे देखो साफ हो रहा है इधर को, लेकिन इधर बारिश लग रही है हल्की हल्की। अभी तो थोड़ी बंद हो गई है, तो निकल रहे हैं, देखते हैं क्या कुछ होता है आज की क्लास में, कंप्यूटर क्लास में। ठीक है, तो बने रहिए आखिर तक। फिलहाल निकलता है यहाँ से फटाफट और गई जहाँ देखते हैं आज इम्प्रूवमेंट होता है या नहीं, और क्या कुछ कंप्यूटर क्लास से लेकर घर तक आज की ब्लॉग में होने वाला है। तो चलो चलते हैं, बने रहिएगा। बाय बाय। तो भाई चलो भाई, फाइनली अपनी राइड स्टार्ट हो चुकी है भाई। जो 4 किलोमीटर की जर्नी रहती है गोपेश्वर तक के लिए, और निकल तो गया हूँ यहाँ से। देखो रफ्तार अपने साथ में है, एकदम अपनी अंदाज में चल रही है, फुल स्पीड। ठीक है, और फुल एंजॉय के साथ। ये देखो रोड कुछ, और सामने देखो बारिश लगने वाली है, इधर ही के लिए आ रही है वो मेरे को भिगाने के लिए फिर से। तो चलो निकलते हैं फटाफटी, टाइम भी होने वाला है और अभी दूर है। अरे भाई इधर क्या हो रहा? अरे भाई ये क्या है? ये क्या है बे? शायद बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है वहाँ पे, ठीक है, और मैं भी गिर गया था भाई। चलो तो भाई मैं गोपेश्वर पहुंचने ही वाला हूँ बस, लेकिन बारिश लग गई भाई। अभी 7-8 मिनट तो बाकी है ही, बट बारिश ने कर दिया पूरा खराब सीन, और रफ्तार तो अलग ही भाग रही है देखो। तो चलो मिलता हूँ। पहुंच गए सेंटर में। इस फाइनली सेंटर तो पहुंच गया हूँ। ये मॉनिटर ऑन हो रहा है अभी। ये देखो आज से मेरे को नोटबुक भी लानी पड़ी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा गलत कर रहा था। अभी दिखाता हूँ मैं आपको अपनी गलतियाँ। फिलहाल तो मैं पूरा गीला हो गया, ये देख रहे हो, पूरा भीग गया हूँ। अब क्या बोल सकते हैं, तब बारिश लगी आधे रास्ते से, मेरी भी गलती नहीं है। और ये रहे हमारे भैया। नमस्ते। हेलो, नमस्ते। कैसे हो आप? कैसा लगा पिक किया आपको? मेरे को हाँ मैं क्या बताऊँ भाई, ये एक क्रेज होता है, बहुत खुश हूँ मैं, क्योंकि भाई सौरभ यहाँ पे पिक भी किया है। हाँ अच्छी बात है, गुड। ये बेटा तो चलो शुरू करते हैं बिना देरी के। ये अभी का कर रखा है, जो मैंने कल किया हुआ था वो दिखाता हूँ आपको। गलत किए थे मैंने, सही कर लिए हैं, और यहाँ नोट भी कर लिया है। ये देखो अभी सिर्फ 5 थे, यानी कि जो कल किया था वो 5 गलत थे, और बाकी कुछ ये हैं, इनको भी नोट करना है यही, ठीक, और उसके बाद सही करने की कोशिश करनी है। तो चलो गाइस देखो, मैंने जो ये एक्सरसाइज है अपनी, इसमें से मैंने 12 गलत किए थे, जो ये पूरी करी हुई है सामने। ये देखो यहाँ नीचे से और यहाँ तक जो 12 गलत किए थे मैंने, उनको रिकॉर्ड कर लिया है, और अब इनको सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। गाइस मेरे को ऑलरेडी 35 मिनट हो चुके हैं सेंटर में, ठीक है। तो अब मेरा न्यू टेस्ट हो रहा है। ये वाला तो कर लिया मैंने पूरा, जितने उसमें गलत थे। और अब ये सुनमान तो क्या टाइपिंग पे टेस्ट हो रहा है। इसमें टाइमर भी लगा दिया है, रिमेनिंग टाइम जो यहाँ पे लिखा है आपको दिख रहा होगा, ये
10 मिनट में लास्ट में रिजल्ट दिखाएगा, ठीक है। इसको पूरा लिखना है 10 इसको मिनट में। पूरा लिखना है 10 मिनट के अंदर, मतलब यहाँ पैराग्राफ खुद आएगा। अगर मैं 10 मिनट के अंदर नहीं लिखवाए तो क्या होगा? ऑटोमेटिक बंद। ऑटोमेटिक मतलब टाइम अप हो जाएगा और आपने जितने गलत वर्ड लिखे हैं वो भी काउंट होके आ जाएगा, सारा रिकॉर्ड आ जाएगा। आपकी एक्यूरेसी यानी कितने वर्ड आपने शुद्ध लिखे हैं सारा आएगा। करें तब शुरू साथ में। बिल्कुल मैं देख रहा हूँ, ठीक है। तो बड़ा ही गाइस देखो 2 मिनट 44 सेकंड रखे, लेकिन ये मैं जितना लिखता जा रहा हूँ उतना ज्यादा बढ़ते जा रहा है ये, ठीक है। फिलहाल आप देखो मैं फटाफट करता हूँ। फिर से गलत हो गया भाई। गाइस फाइनली योर टाइम इज ओवर। देखते हैं क्या हो रहा है, ठीक है। देन ओके, दिस इज योर रिजल्ट। मोहित ने की देखो यहाँ पे नाम हमने चेंज नहीं किया था, इसलिए नाम ऐसा आ गया, ठीक है। ओके 5 अगस्त। यहाँ पे 10 मिनट का था। जो ग्रॉस स्पीड ये आना चाहिए वो ज्यादा 9 वर्ड पर मिनट है, ये मतलब 40 से ऊपर जाना चाहिए, 40 समथिंग होना चाहिए। तो 30 प्लस तो करना ही है इसको। ये देखो एक्यूरेसी ये भी कम है, ये 100% होती है, लेकिन 70% ठीक है, और बाकी ये इतने गलत हुए यार। ये देखो कैसा लाल बद्दा लग रहा है। पुअर। कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम ट्राई करेंगे, अच्छा होगा। ट्राई करेंगे फिर दिखाएंगे। आज चलो पहले दिन ठीक ही रहा है, मतलब उतना बुरा नहीं। 21 देखो ये गलत हो रखे यहाँ नीचे लाइन से, बाकी ये रिजल्ट ध्यान से देख लो आप। बस यहाँ पे मेरा नाम होना चाहिए था ऊपर सौरभ सिंह पर, कोई नहीं उसको ढाल देंगे, हो जाएगा। हाँ। देखो ये जो टाइम गाइस ये कहाँ गया? अच्छा हाँ हो गया है। ये लिखना है पैराग्राफ 2 मिनट का है, लेकिन कर कौन रहा है अभी? भैया कर रहे हैं। डेमो दिखा रहा हूँ। आपकी स्पीड कितनी आई थी? मेरी 9 वर्ड पर मिनट। हाँ। तो इसको इंक्रीज कैसे रखें? देखो सबसे पहले फंडा ये फिंगर ऐसे रखो, ठीक है। डोंट हेजिटेट, ओके, फर्स्ट एंड स्टार्ट योर पैराग्राफ। भाई SNOWT क्या हो रहा गाइस? बस अब आप लोग मत बोलना स्पीड बढ़ा रखी है एडिटिंग में। अगर स्पीड बढ़ाए रहते तो टाइम भी बढ़ता, यानी मतलब टाइम भी स्पीड से होता है ना अगर स्पीड बढ़ाते तो, लेकिन टाइम अपना चल रहा है। ये देखो, और यहाँ देखो ये क्या हो रहा भाई। ठीक है, मशीन से भी खतरनाक चल रहा है हाथ। गलत भी हो सकता है, फर्स्ट में होता है। ये देख रहे हो क्या हो क्या रहा है ये? अब जैसे LEFT, ये देखो भाई, भाई ये देखो कंसंट्रेशन। अरे वो गलत हो गया। गाइस देखो 5 सेकंड, यहाँ देखो स्पीड अभी जा रही है। ये हो गया, टाइम इज ओवर। अब देखते हैं। 11 हुए फिर भी गलत, पर ये 43 है, 40 से ऊपर है। हाँ क्योंकि कब से मतलब मैं इंग्लिश कर ही नहीं रहा ना। हाँ। हिंदी अगर मैं आजकल हिंदी में कर रहा हूँ, फिर भी देख ले 40 देखो से रिजल्ट 43 है ना। हाँ, और ये भी एक्सीलेंट 87% ये भी है। अगर एक बार और करूंगा तो क्या पता 50 भी आ जाए, क्या पता। वर्ल्ड 40 WPM। हाँ ये मतलब ये बढ़ना चाहिए, ये देखने लायक है गाइस। ये मतलब कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस एक बार फिर से ट्राई करने के बाद जो 2 मिनट का समय लगाया हुआ था उसमें शायद आप वो कर लेना, उसमें और इसमें अंतर ढूंढना कहाँ क्या फ़र्क है। ये थोड़ी बड़ा है ना, बाकी ये तो लाल का लाल ही है। ये थोड़ी कम हुआ है, ये थोड़ी बढ़ रखा है। ये भी निकलते हैं घर के लिए, ठीक है। मिलेंगे कल, फिलहाल चलते हैं घर में। कल यहाँ मिलेंगे ना, ब्लॉग अभी खत्म नहीं हुआ। भाई टाइम हो चुका है 5 शाम के, और अब मेरा जो क्लास था वो तो कंप्लीट हो गया है। और आपने देखा होगा क्या मज़ा आ रही थी आज, टास्क था वो। बाकी रिजल्ट्स तो आपने देख ही लिए थे, ठीक है। और बाकी अभी मौसम तो क्लियर हो गया है, बारिश है नहीं, ठीक। तो अब सीधे निकलते हैं घर के लिए। चलो राइड आपको भी दिखाएंगे रफ्तार के घर तक की। तो गाइस फाइनली टाइम हो गया 6 शाम के, और बारिश भी शुरू हो गई। मैं पहुंच गया हूँ वैसे घर, देखो बस पहुंच ही गया हूँ सामने, और बारिश भी शुरू हो गई भाई। बाकी एक अच्छी सी राइड मार के भी आ गया हूँ मैं आज, काफ़ी लंबे समय बाद, ठीक है। और बाकी कंप्यूटर में भी तो आज आनंद आया,
पहुंच गया हूँ घर पे। ठीक है, ये अभी उठ रहा है। ये सर गुड मॉर्निंग। और बारिश भी लग गई, जस्ट ही घर पहुंचा। मौसम कुछ इस प्रकार का हो रखा है, देख सकते हैं आप। तो पहुंच गया हूँ, पसीने बाहर हैं अभी भयंकर वाले, क्योंकि मैं एक राइड पर गया था आज। मैंने कहा चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत लंबे समय बाद। तो मज़ा बहुत आई, पूरा पसीने से लथपथ हो गया हूँ। तो चलो करते हैं चेंज, फिर मिलता हूँ आपको रिलैक्स होके, ठीक है? तब बात करते हैं। तो हे गाइस भाई, टाइम हो गए हैं 7:15 और अभी मैं अब थोड़ी पूजा वगैरह करके नहा धो के और थोड़ी वर्कआउट वगैरह करके अब भाई स्कूल की तरफ मुड़ चुका हुआ है रथ अपना। यानी कि अब थोड़ी काम भी कर लेते हैं। स्कूल का जो होमवर्क वगैरह मिला है वो भी करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है? तो फटाफट शुरू करते हैं ये भी, और उसके बाद एंड करके किचन की ओर भागते हैं। और आपको पता होगा यार, आप लोग हमारी लाइफ से प्रॉपरली जुड़ चुके हैं, तो आपको बहुत कुछ पता चल चुका है। कई लोग तो बोर भी हो गए होंगे यार, हमेशा वही दिखा रहा, वही दिखा रहा, वही दिखा रहा। क्या करूँ मैं, क्रिएटिविटी आ ही नहीं रही है मेरे को, मैं परेशान हो गया हूँ, ठीक है? तो आप काम धाम करते हैं। बाकी आपने देखा कि यार कंप्यूटर कोर्स में जो हमारा 15 तारीख से लेकर आज तक का दिन चल रहा था, ठीक है? आज तो आपने देखा होगा नई एक्सरसाइज मैंने, मतलब एक रिजल्ट टाइप का, इतने टाइम में मैं कितना क्या कुछ कर पाता हूँ ये हमने ट्राई किया, लेकिन नहीं हो पाया। आज पहला दिन था टाइपिंग स्पीड चेक करने का, और तो 9 मिनट पर वर्ड ऐसा कुछ आ रहा था, वर्ड पर मिनट आ रहा था। 9 मिनट, यानी कि 1 मिनट में मैं 9 वो कर रहा हूँ, वर्ड लिख पा रहा हूँ, ऐसा कुछ आ रहा था, ठीक है? और आई होप कि वो धीरे धीरे वो होगा, ग्रोथ हो जाएगी उसकी, बढ़ेगा, ठीक है? हम कोशिश करेंगे। और भैया की स्पीड आपने देखी होगी भाई। तो गुरु बनना कोई आसान बात नहीं है, उसके लिए पहले वो उस फील्ड में, जिस फील्ड का गुरु बनना है उस फील्ड में परफेक्ट बनना पड़ेगा, तब जाकर ही हम उस काम को कम्प्लीटली किसी दूसरे को सिखा पाएंगे, बता पाएंगे। और ये बात रियल है, आपने आज देखा होगा जो स्पीड चल रही थी ना भाई, मशीन फेल है रियली में, देख लिया होगा आपने, मेरे को तो वही लगा, ठीक? तो आई होप, मुझे आशा है कि एक दिन मैं भी कुछ उसी प्रकार से करने लगूंगा टाइपिंग। तो पता नहीं वो दिन कब होगा। इसी के साथ करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पर एंड गाइज, आई होप आपको ब्लॉग बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से कर देना, और गाइज हाँ, कमेंट में बताना ब्लॉग कैसा लगा, ठीक है? मिलता हूँ मैं कल आपको एक और खतरनाक इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, ठीक? तब तक के लिए टिल देन कीप स्माइलिंग, बाय बाय।